उन्नति है और मैं आर्या की फ्रेंड हूँ। मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताने वाली हूँ जो आपको चौंका देगी। चलिए देखते हैं। तो मैं अभी ये मैगी बना रही हूँ, स्पाइसी मैगी। इसके लिए मैंने लिया है चिकन मीट लूँगी और हल्दी और जीरा लूँगी। ये देखिए मैंने ले लिया है। देखिए इतने हल्दी लीजिए, डाल दीजिए, दिखा लीजिए, इतना ही लीजिए, ज़्यादा मत लीजिए। और इतना मीट लीजिए, आपको जितना लगता है उतना लीजिए मीट। और ये मीट भी डाल दीजिए और जीरा लीजिए, चम्मच भर के जीरा लेना है। जीरा भी डाल दिया हमने इसमें। ये भी हो गया, ये भी डाल दिया। अभी इसमें ऑयल डालेंगे, देख लीजिए। अभी मिक्स करना है। इसको गैस पे कर देना है। इसमें पानी डालना है। पानी डाल। सॉरी गाइस, पहले ही गैस ऑन करना था। गैस ऑन हो गए हैं। अभी पहले इसमें मैगी का फुलका डालना है। मैंने ये इप्पी मैगी बनाई है। अभी मैं इसको मिक्स करूँगी। एक मिनट का स्टार्ट। Hi guys, so I know you are missing me, but today I am at my daddy's home and here she is my friend and she is going to tell you a short recipe. So let's continue it. Okay, bye. So see guys, here there is a bowl and a fork in which we are putting this delicious Maggi. Yes, so after some time it will look like this, and now you can see that it is looking too much delicious. Let's see what happened next. It is still 5 to 10 minutes, okay? Give it 5 to 10 minutes. Still the water is not absorbed by the Maggi. हिंदी में तो बोलना करना है, समझें जितना इंग्लिश नहीं है करना। हाँ, तो ये देखिए, ये अब तक पानी एब्जॉर्ब नहीं हुआ है मैगी से, तो इसलिए हम लोग और 2 मिनट्स रखेंगे। फुल पावर कर दिया है। फुल पावर भी कर दिया है, तभी भी एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है। 2 मिनट फिर हो जाएगा। तब तक हम कुछ और करते हैं। क्या करें? तो देखिए फ्रेंड्स, ये पेंटिंग मेरे फ्रेंड ने बनाई है। देखिए कि छोटा सा कृष्ण है और ये मक्खन खाते हुए पकड़ा गया, इसलिए उसने मक्खन गिरा दिया। इधर आ। और ये देखिए, ये भी पेंटिंग बनाई गई है। ये धागे से बनाई है। अच्छा, तो अभी हम फिर से लौटते हैं हमारी रेसिपी की और ये देखते हैं, वाह, हमारी मैगी थोड़ी थोड़ी बनना स्टार्ट हो गई है। Let's see what happens. See, after some time it will look like this. And now we offed the gas. 1 minute में सब्जी कहती हूँ। We are putting the Maggi in the bowl. Yes, it is looking too much delicious. Ooh, yes. How tasty it is looking. So hi guys, and thank you for watching this video. If you like this video, click on bell icon, and first of all don't forget to subscribe it, share it and like it. Okay, bye guys.